हाय, मेरा नाम पिंकी है और शी इज़ माई डॉटर दिव्यांशी झा। जब से ये पैदा हुई तभी से मैं बहुत परेशान थी इसके लिए, और कफ, खांसी, निबोलाइजेशन सब इसको देती थी, और मंथली वंस तो मुझे एडमिट करना ही पड़ता था। लेकिन फिर एक बार बहुत प्रॉब्लम हो गया तो मैं अपने फ्रेंड को बोली और उन्होंने मुझे यहाँ पे रेफ़र किया और मैं यहाँ आई। ऑलमोस्ट 10 मंथ हो गया है, लेकिन तभी से मुझे बहुत अच्छा फील हुआ है। कभी भी उसके बाद मैंने कभी इसको एलोपैथिक नहीं करवाया, और तभी से मैं कंटिन्यू यहाँ आती हूँ और मैं होप करती हूँ कि मैं आगे भी यहाँ आऊँ और एलोपैथिक कभी नहीं जाऊँ। अभी बच्ची कैसी है? बहुत अच्छी है। इसको अभी जब से यहाँ आई तभी से कभी भी मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ, और बहुत अच्छा है अभी सब।